जब आप अपने नकल्स क्रैक करते हैं तो जॉइंट के दरमियान का स्पेस स्ट्रेच होता है और इससे प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से गैस बबल्स बनते हैं जो हमारे क्रैक करने से अचानक पॉप होते हैं और एक सेटिस्फाइंग क्रैक साउंड पैदा करते हैं। लेकिन ये बबल्स वापस आने में तकरीबन 30 मिनट्स लेते हैं, इसलिए एक ही नकल को 2 बार क्रैक करना मुमकिन नहीं होता। और अगर आप ज्यादा फोर्स से क्रैक करते हैं तो आप गलत जगह पर प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपकी फिंगर डिसलोकेट भी हो सकती है।